हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज बारिश ने मेरा भी मूड ऑफ कर दिया। बारिश तो वैसे सबका ही मूड ऑफ कर रही है, लेकिन आज मेरा ज़्यादा कर दिया। मुझे अपने मम्मी से मिलने घर जाना था, लेकिन बारिश ने नहीं जाने दिया। उसके बाद ये आ गया सर दर्द, और भी ज़्यादा भयंकर वाला। काशवी ने, मम्मी मैं दबा देती हूँ और इसको भगा देती हूँ। उसने सर दर्द दबा कर फिर गोली दे के कहा, अब तू भाग जा, मेरी माँ के पास मत आ। और बेटियां तो बहुत ही प्यारी होती हैं, जो माँ बाप के दुख में हमेशा उनके साथ खड़ी रहे, चाहे छोटी हो चाहे बड़ी।